और फ्रेंड्स वेरी गुड मॉर्निंग। ये मैं हूँ और ये हमारी गायें हैं और मैं गाय घेरने जा रहा हूँ। गाय घेरना इन द सेंस गाय को खेत में छोड़ने जा रहा हूँ। वहाँ पर ये खाना खाएंगे। अरे ये क्या लड़ा रहे, ये तो ये मेरे नानी जी है जो साथ में गाय चराने आ रही है। और नानी जी बोल रहे कि 2 गायों को एक साथ बांधी है ताकि एक भागेगी तो दूसरा उसको रोक देगी। क्या अच्छा कॉन्सेप्ट है यार, आई लाइक इट। सो फ्रेंड्स, बी विथ मिस्टर योम।